अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व आज का बयान बहुत ही जरूरी है और सब दोस्त इस बयान को देखें ना पटा ना पंजाबी ना सिंधी हम सिर्फ मुसलमान हैं मौलाना अब्दुल सत्तार साहब की कारगुजारी बहुत ही अहम बयान जजाक अल्लाह बदतरीन गुनाह है ये वो बदतरीन आते हैं जिसके तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवज्जो दिलाई है बोझ है पीठ पीछे उसके तस्करें हैं उसको बदनाम करने के हर तदबीर है ये मुसलमानी नहीं है तो मेरे अजीज अगर अल्लाह नमाफ फरमाया अल्लाह फायल फरमाया अगर हमारा माशरा इस नफरतों की तरफ आगे बढ़ता चला गया यकीन जानी हलाकत और बर्बादी की तरफ चला जाता इसमें निजात नहीं है इसमें इस मुल्क की हिफाजत नहीं है इसमें इस मुल्क की तरक्की नहीं है और बर्बादी की तरफ जाए ये रास्ता ही नहीं है तरक्की और फलाफा हम अल्लाह के नसीहत को तो नजरअंदाज करें रसदुल्ला रसद्ला वसलम की हिदायत से तो नजरें चुरा लें और चाहें कि हम कामयाब हो जाएंगे हम तरक्की पा लेंगे मोहब्बत और उल्फत और सुलहान अल्लाह रसुल्ला वसल् ने तजवजो दिलाई कौन इबाद अल्लाह जिस कदर अल्लाह की बंदगी बढ़ती चली जाएगी अल्लाह की अजमत बढ़ती चली जाएगी और यह शरूर होगा मैं अल्लाह का बनता हूं किसी कदर इस्लामी अखूत और इस्लामी भाईचारा भी बढ़ता चलेगा लेकिन तुमने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ा दायत पे मजबूती से आ गए इस्लामी तालीमत पर अमल पैरा करना अमल पैरा होना शुरू किया तुम पे अल्लाह की मेहरबानी हो तुम पे अल्लाह का फजल हुआ जो तुम्हारी नस्लों में नफरतों की आग भड़की हुई थी बुझ गई तुम जो नफरतों का शिकार थे वो मोहब्बतों से बदल गई अल्लाह का तुम पे बेकरम होगा अल्लाह का तुम पे करम होगा तो मेरे अजीजों सच यही है कि जिस कदर अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हिदायत पे, हिदायत पे अमल करते रहेंगे अपनी इबादत की जिंदगी में भी और अपनी माशर्ती जिंदगी में भी में भी और अखलाक में भी हुकुल्लाह में भी और हुकुल इबाद में भी अल्लाह के हुक्मों को सामने रखेंगे और रसूल सल्लाम की हिदायत को सामने रखेंगे ये हमारी फलाह का और निजात का और सच अर्ज कर रहा हूं दुनिया आखरत की तरक्की का रास्ता हमारा हर कदम और हमारा हर तर्ज अमल और हमारा हर बोल और जिसे कहेंगे अपनी कोशिश और तोनाई इस पहलू पर खर्च हो रही हो जिससे मुसलमानों में बाहमी में हो रहा हो मुसलमान आपस में जुड़ रहे हो मुसलमानों में आपसत और मोहब्बत को फ़रूक मिल रहा हो अल्लाह हमें इसके लिए कबूल फरमाए और हमारी सलाहें और इसमें सर्फ़ हो अल्लाह की तोफीक नसीब फरमाए तो भाईओ दुनिया की ये जिंदगी आर्जी है और धोखा है हमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकाम को मानना चाहिए और तबलीग के काम में हिस्सा लेना चाहिए बढ़ चढ़ कर इसी में हमारी Came